क्या आपके भी फ़ोन से साउंड कम आ रहा है और सोच रहे हो रिपेयर कराने का, तो गलती से सपने में भी मत सोचना रिपेयर में देने का। सबसे पहले अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करना है, यहाँ पे सर्च में लिख देना इंक्रीज़ हाई वॉल्यूम लिख देना, सर्च कर देना। सबसे पहला वाला जो ऐप दिख रहा है ना, इसी को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना। इसका काफ़ी अच्छा रेटिंग है, काफ़ी लाखों लोगों ने डाउनलोड भी कर रखा है। तो ये ऐप मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ। जैसे ही डाउनलोड हो जाए ये ऐप आपके फ़ोन में, उसके बाद आप ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद जितना मर्जी उतना वॉल्यूम बूस्ट कर सकते हो। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, शेयर